आज है लास्ट डे और अब इस मील में बचा है सिर्फ एक ही कलर भाई, पिंक। मुझे तो लगा येलो आ जाएगा, तो यार मैंने पूरा स्टोर घूम लिया, लेकिन मुझे इस म्यूसली के अलावा कुछ पिंक कलर में मिला ही नहीं। अब पता नहीं इसका टेस्ट कैसा होगा। और गाइस ये तो सच में पिंक कलर के कॉर्नफ्लेक्स बन गए। भाई इसका टेस्ट तो बहुत अजीब है, लेकिन भाई पेट भरने के लिए कुछ तो खाना ही पड़ेगा। और आज का स्पेशल लंच मेरी मम्मी ने बड़े प्यार से बनाया है, जिसमें है पिंक कलर के दाल चावल और साथ में ये रोटी। भाई मम्मी ने पिंक कलर की रोटी कैसे बना ली? भाई टेस्ट तो सेम ही है, बस ये कलर ही अलग है। और अभी हो चुकी है शाम और मैंने मंगवाई एक काफी यूनिक चीज, पिंक कलर के मोमोज और साथ में ये गुआवा का जूस। अभी पिंक मोमोज ट्राई करते हैं। अबे इनके अंदर मशरूम है। और फाइनली इस पिंक रसगुल्ले के साथ हमारे पूरे हफ्ते का चैलेंज हुआ कंप्लीट।